एक छोटे से ट्रक के अंदर बनने वाला है ऐसा किचन जो दिन रात पैसे छाप सकता है। मैंने अपनी सीए की पढ़ाई छोड़ दी और अब मुझे 1 करोड़ कमाना है 1 साल। फूड ट्रक के अंदर लगता है एक कॉम्पैक्ट किचन, फ्रिज, फ्रायर, चिमनी और अपना ओवन, और यहाँ पे है अपना पानी का टैंक और इन्वर्टर। यही छोटी सी स्पेस ना डिसाइड करती है कि कितना तेजी से ऑर्डर निकलेगा और कितना प्रॉफिट बनेगा। इस सेटअप में 1.5 से 2 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लगता है और यही सेटअप हर दिन पैसे बरसाएगा। ये ट्रक सिर्फ एक गाड़ी नहीं है, ये मेरा 1 करोड़ बनाने का मशीन है। और अगले वीडियोस में मैं आपको दिखाता रहूँगा कि कैसे मैं इस ट्रक से पैसा बनाता हूँ।